नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल ज्ञान सागर राजेश में। यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और दबा दीजिए बेल आइकन को, ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे कफ सिरप के बारे में जो न्यू रूप में आया है। ये कफ सिरप है न्यू कॉस्कोपिन कफ लिंक्टस। जी हाँ दोस्तों, ये नए रूप में आया है। इसमें मिला हुआ है नोस्कोपाइन और अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट। जी हाँ दोस्तों, ये तीनों इंग्रेडिएंट्स इसमें पाए जाते हैं। बात करते हैं ये तीनों इंग्रेडिएंट्स इसमें कितना पाया जाता है। दोस्तों, पर 5 ml के हिसाब से नोस्कोपाइन 7 mg पाया जाता है, अमोनियम क्लोराइड 28 mg पाया जाता है, सोडियम सिट्रेट 3.25 mg पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, अब बात करते हैं इन तीनों इंग्रेडिएंट्स के यूज़ किन किन चीज़ों में किया जाता है। दोस्तों, नोस्कोपाइन है जो इसका इस्तेमाल सूखी खांसी के रूप में किया जाता है। नोस्कोपाइन मस्तिष्क में खांसी केंद्र की गतिविधि को कम करता है जो व्यक्ति में खांसी लाता है। नोस्कोपाइन ओपोडियम अल्कोराइड नामक की श्रेणी में आता है, दवाइयों की श्रेणी में आता है। यह मस्तिष्क के कम करता है और कफ रिफ्लेक्ट को दबाता है, यानी खांसी जो बाहर आपको निकलती है उनको दबा के रखता है। दोस्तों, आगे बात करते हैं अमोनियम क्लोराइड की। अमोनियम क्लोराइड मेटाबॉलिज्म सिंड्रोम जैसे बीमारियों पे काम करता है। सोडियम सिट्रेट की बात करें तो ये म्यूकस को पतला करता है, ढीला बनाता है, जिससे खांसी के माध्यम से बलगम को बाहर निकाला जाता है। दोस्तों, इसमें सोडियम सिट्रेट भी मिलाया गया है। जिन व्यक्ति को खांसी के दौरान उन्हें महसूस होता है कि मेरे अंदर बलगम है, तो उनके लिए भी ये कफ सिरप बहुत ज़्यादा ही फ़ायदा देगा। दोस्तों, आपने इन तीनों के बारे में जाना। आगे हम बात करते हैं इसमें नोस्कोपाइन मिला हुआ है, इसलिए इनके साइड इफ़ेक्ट के बारे में भी हम जान लेते हैं। दोस्तों, नोस्कोपाइन के पाए जाने के हिसाब से साइड इफ़ेक्ट हैं समन्वय विकार, तनाव, सिर दर्द, उबकाई जैसी। लोगों को नहीं भी लेना चाहिए। जो लोग किडनी, हृदय या फेफड़े की बीमारी, मधुमेह, बढ़ा हुआ प्रोस्टेट, आँखों में बढ़ा हुआ दबाव जिसे ग्लूकोमा भी कहते हैं, दमा या थायराइड की समस्या वाले लोग भी इन्हें प्रयोग में नहीं लावे। किसी प्रकार का अगर एलर्जी है तो उन लोगों को भी ये दवा लेने से बचना चाहिए। स्तनपान कराने वाली महिलाओं को ये दवा कभी नहीं पिलाना चाहिए। दोस्तों, आगे हम बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। हमने बात किया इन किन किन लोगों को नहीं लेना चाहिए, इनके बारे में बात किया। अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में। दोस्तों, इसका डोज 2 से 5 वर्ष वाले बच्चे को आधा चम्मच अर्थात 2.5 ml पिलाना चाहिए 3 बार। 6 से 12 वर्ष के आयु वाले बच्चों को 1 चम्मच अर्थात 5 ml पिलाना चाहिए 3 बार। और 12 से लेकर ऊपर जितने वयस्क हैं उन्हें 10 ml 3 बार पिलाना चाहिए। दोस्तों, ये आपके सूखी खांसी के लिए एक रामबाण सिरप है। इन्हें यूज़ करें, यकीनन आपको फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों, इसके बात करें मैन्युफैक्चरिंग के तो ये फरवरी 2020 में बना है और जुलाई 2021 में इसका एक्सपायरी है। अर्थात ये 18 महीनों के वैलिडिटी के साथ आपके पास आता है। जो न्यू कॉस्कोपिन कफ लिंक्टस है, जो एक ड्राई सिरप के रूप में ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, ये वीडियो यदि अच्छी लगे, जानकारी अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ताकि आपके माध्यम से जिन्हें सूखा खांसी से ज़्यादा परेशानी हो उन्हें राहत मिल सके। वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।